अगर आपका ऐसा कोई दोस्त है जिसे नंगी तार पकड़ने की आदत है, या फिर आपका कोई ऐसा दोस्त है जो अपने दांतों से ही पूरे तार के बंडल छिल देता है, तो अपने उस दोस्त को टैग कीजिए। रोबोट अब रिपेयर कर सकता है लाइव पावर केबल बिना बिजली कट के। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, ये लाइव तार को रिपेयर करा है बिना बिजली कट किए। मृत्यु हो जाती थी ये पावर सप्लाई ठीक करने में। ये सब काम करेगा तो लोगों की कम ज़रूरत पड़ेगी और लोग सेफ रहेंगे। इसमें काफ़ी ज़्यादा एक्सीडेंट होता था, पर अब रोबोट से ये काम किया जा रहा है जो काफ़ी सेफ़ है और काफ़ी अच्छा है। वीडियो कैसी लगी, लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।